हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं HDFC बैंक के टाटा न्यू कार्ड की अनबॉक्सिंग। तो देखिए दोस्तों, अभी हमारा ये कार्ड न्यूली आया है, उसकी लिमिट भी हमें अच्छी खासी सी मिली है। 1,50,000 लिमिट इसकी हमें मिली है। तो इसके अनबॉक्सिंग जो है हम आपके सामने करने वाले हैं। तो दोस्तों ये देखिए, टाटा न्यू कार्ड हमारा रिसीव हो चुका है और हमने ये पर्सनल डिटेल आपसे छुपाई हुई है और अब इसके अनबॉक्सिंग करते हैं दोस्तों। तो चलिए देखिए, ये देखिए बिल्कुल सील पैक यहाँ पे HDFC बैंक ने यहाँ पे हमारे पास कार्ड को भेजा है। और दोस्तों देखिए, यहाँ पे अभी हम इसको अनबॉक्स करेंगे। तो दोस्तों देखिए, हमने अपना जो कार्ड है वो अनबॉक्स कर लिया है यहाँ पे। और देखिए दोस्तों, ये हमारा जो टाटा न्यू कार्ड का जो शुरू के लास्ट के 4 डिजिट और यहाँ पे हमारा जो लिमिट है वो दिखाया गया है। और साथ में कितने कार्ड इसमें आए हुए हैं उसके, जैसे कई बार टाटा न्यू कार्ड के लिए अप्लाई कर देते हैं हाथ के हाथ, तो उसमें यहाँ पे हमारा जैसे सिंगल कार्ड है तो सिंगल कार्ड ही मिलेगा। अगर डबल कार्ड एड ऑन कार्ड हमने अप्लाई किया होता तो उसमें एड ऑन कार्ड का एक और कार्ड लिखा हुआ आ जाता दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमें 7% का जो है टाटा न्यू कॉइन्स पे मिलता है और एक न्यू कॉइन 1 रुपये के बराबर होता है। और ये स्पेंडिंग हमें टाटा न्यू ऐप जो है हमारा वहाँ से ही करनी होगी दोस्तों। ये कार्ड हमने वहीं से अप्लाई किया था जो हमारा बन के आया है। इसमें देखिए दोस्तों, बेनिफिट्स क्या क्या हैं, अभी आपको बेनिफिट्स दिखाते हैं इसके। तो दोस्तों 2% जो टाटा न्यू कॉइन्स है, टाटा न्यू की जो ब्रांड्स है, पार्टनर ब्रांड्स, उन पे मिलेगा 2% को आपका। और 5% अगर आपके पास टाटा न्यू ऐप की मेंबरशिप है, तो अगर आप वहाँ से टाटा न्यू ऐप से अप्लाई करते हो तो मेंबरशिप इसकी वहीं से आपको डायरेक्टली मिल जाती है। और दोस्तों इसका मेन बेनिफिट यही है, ये रुपे कार्ड है और सीधा UPI से लिंक होता है दोस्तों। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये हमारा कार्ड यहाँ पे आया हुआ है। तो दोस्तों इसमें दर्शाया गया है कि आपको 30 दिन के अंदर एक्टिवेट करना पड़ेगा कार्ड को, नहीं तो आपका कार्ड बंद हो जाएगा। उससे बचने के लिए आपको 30 दिन के अंदर इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। और ये RBI की गाइडलाइन है दोस्तों। और यहाँ पे 3 तरीके दिए गए हैं इसको पिन को सेट करने के लिए। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये QR कोड स्कैन करके 2 नंबर पिन सेट यहाँ से कर सकते हैं। और तीसरा है कार्ड कंट्रोल से। और इसको एक्टिवेट करने के लिए नंबर दिया गया है, इस पर हमें मिस कॉल करनी पड़ेगी। चलो दोस्तों, इसका दूसरा इंटरफेस यहाँ पे आपको दिखा देते हैं जल्दी से। तो दोस्तों दूसरी साइड इसका जो नंबर दिया गया है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एक्टिवेट करने के लिए है, वही इसका जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। इसका HDFC बैंक का नेट बैंकिंग लॉगिन करके, और दूसरा तरीका है मोबाइल ऐप यूज़ करके आप इसको बना पाएंगे। इसके सॉरी दोस्तों, थोड़ा सा गले में खराबी होने के कारण ऐसा हो पा रहा है। और यहाँ पे हमें स्टेटमेंट देखने को मिल जाता है इसका HDFC का मोबाइल बैंक के ज़रिए से। और इसके जो अदर पार्टनर्स हैं वो यहाँ पे शो किए गए हैं।